हमार छत्तीसगढ़ के रायगढ़ में जो है सरकारी पोल्ट्री फार्म में बर्ड फ्लू के जो है शिकायत मिले है। ओकर बाद से जो है आनन फानन में जतिक भी चूजा रही 5,000 मुर्गी, 12,000 चूजा और 17,000 अंडा ला जो है गड्ढा खोद के ओला नष्ट करेगी साबे। और सरकार जो है सब कलेक्टर ला जो है अलर्ट रहे के जो है निर्देश दे दे। और वहाँ 1 किलोमीटर तक जो है सब चीज जतिक भी रही अंडा मुर्गी तेमला जो है नष्ट करे जाही। और 10 किलोमीटर तक जो है ओकर खरीदी बिक्री जो है बंद रही। भारत सरकार के गाइडलाइन हवे कि अगर बर्ड फ्लू मिल जाते तो एरिया के 10 किलोमीटर तक ऐसा खरीदी बिक्री जो है बंद रहते। ये खबर दैनिक भास्कर में जो है आए है, तो मैं सोचो आप मतलब जो है बता देता हूँ।